एमपी में कफ सिरप पीने से मौत का आंकड़ा, बच्चों की मौत का आंकड़ा 2 दर्जन के आसपास जा पहुंचा है। मामले में कांग्रेस ने सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है, और खासकर जीतू पटवारी जिन्होंने मोर्चा संभाला है, पीसीसी चीफ हैं, उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री के नागपुर और छिंदवाड़ा के दौरों से मौतों का आंकड़ा कम नहीं हो जाएगा। सरकार को बच्चों के बेहतर इलाज के लिए अच्छे अस्पताल और एयर एम्बुलेंस का इंतजाम करना चाहिए। साथ ही उन्होंने स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ल से इस्तीफे की मांग की। इधर नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंघार ने छिंदवाड़ा हादसे पर सीबीआई जांच की मांग की है। मेरा आग्रह है कि उन बच्चों की जान बचाने के लिए मेडिकल में सबसे बेस्ट सुविधाएं जो हो सकती है उसका प्रबंध करें। आपके दौरे से बच्चे ठीक नहीं होंगे, आपके निर्देश पे बच्चों को लिए अच्छी सुविधाएं मिलेगी। सबसे बड़ी घटना दोषी की किसको देना है, तो ड्रग कंट्रोलर की कार्यप्रणाली को देना है। और वो क्यों होती है? वो इसलिए होती है कि कमीशन है, वो इसलिए होती है कि सरकार ने उस भ्रष्टाचार में बच्चों की हत्या करवा दी। जिम्मेदार कौन? आज तक सरकार ने इसकी जिम्मेदारी नहीं ली। आज तक ना मुख्यमंत्री ने जिम्मेदारी ली, ना उप स्वास्थ्य मंत्री जो उस कफ सिरप के पक्ष में, उस कंपनी के पक्ष में बोलने वाले उनकी जिम्मेदारी तय नहीं हुई। इनकी मौतें हो गई है, वो परिवार भी तो कर्जे में डूबे। उनके बिल बुलवा के चीफ मेडिकल ऑफिसर से डिस्ट्रिक्ट के आप तत्काल उनके बिल के पूरा भुगतान होना चाहिए।